आज हम बनाएंगे गुड़ की चाय, जो सर्दी खांसी में देती है तुरंत आराम। एक पैन में पानी लें और उसमें डालें अदरक, दालचीनी, काली मिर्च, इलायची, लेमन ग्रास और सौंफ। इन्हें 2 से 3 मिनट तक उबालें ताकि सारे मसालों का स्वाद पानी में उतर जाए। अब इसमें डालें चाय पत्ती, उबाल आने पर मिलाएं दूध। जैसे ही दूध उबलने लगे, उसमें डालें गुड़ और चम्मच से हिलाते रहें जब तक गुड़ पूरी तरह घुल न जाए। अब इसे 2 से 3 मिनट तक धीमी आंच पर पकने दें ताकि सारे मसालों का स्वाद और खुशबू चाय में अच्छी तरह उतर जाए। और लीजिए, तैयार है गर्मा गर्म गुड़ की चाय, जो सर्दी खांसी में दे आराम और स्वाद दोनों। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो